बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तुर्की में शदीद जल्जले के झटके। तुर्की में जल्जले से हलाक होने वाले अफराद की तादाद 25 हो गई, जबकि जख्मियों की तादाद 900 से भी जायद है। जी हाँ नाजरीन, तुर्की के मशरकी हिस्से में आने वाले 6.8 शिद्दत के ताकतवर जल्जले से 25 अफराद हलाक जबकि 900 से जायद जख्मी हो गए हैं, जबकि रेस्क्यू टीम्स तबाहाल इमारतों के मलबे में फंसे अफराद को निकालने की कोशिशें भी कर रही हैं। तुर्की खबर रिसा अदारे के मुताबिक बताया गया है कि जल्जला मुकामी वक्त के मुताबिक जुम्मे की रात 8:55 पर आया, जहां इसकी शिद्दत 6.8 रिकॉर्ड की गई। तफसीलात के मुताबिक तुर्की के मशरकी इलाके में खौफनाक जल्जले के बायस इलाका लर्जा उठा है, जिसके नतीजे में कीमती जानी नुकसान और जख्मी अफराद के तादाद में भी बदस्तूर इजाफा हो रहा है। ज़राए का कहना है कि इस हवाले से मजीद तफसीलात हासिल करने की कोशिश की जा रही है। बताया जा रहा है कि जल्जला इस कदर शदीद था कि इसके बाद मुतासरा इलाकों का राब्ता दीगर इलाकों से कट गया। मजीद बताया गया है कि ये जल्जला सिर्फ तुर्की नहीं बल्कि मशरकी वस्ती के दीगर ममालिक में भी महसूस किया गया। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक जल्जले के झटके इसराइल, ओमान, शाम, अर्दन, लुबनान और दीगर में भी महसूस किए गए, जबकि इस जल्जले के बायस तुर्की की कई इमारतें भी गिर गईं। नाजरीन, जल्जले के बाद लोग बदहवास होकर घरों से बाहर निकल आए और सर्द तरीन मौसम में खुद को गर्म रखने के लिए सड़कों पर आग जलाकर बैठे रहे। इसके अलावा जो लोग अपने घरों में वापस जाने से खौफजदा थे, उन्हें तालिब इल्मों के हॉस्टल्स और स्पोर्ट्स सेंटर मुंतकिल कर दिया गया। दूसरी जानिब तुर्क सदर तैयब अर्दगान ने कहा कि जल्जले से मुतासिर होने वाले अफराद की अमदाद के लिए तमाम तर इकदामात उठाए जा रहे हैं और हम लोगों के साथ खड़े हैं। जबकि नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से तुर्की में आने वाले ज़ल्ज़ले के झटकों पर इजहार यकजहती की गई। इमरान खान की जानिब से पैगाम दिया गया कि मुश्किल वक्त में हम तुर्क क़यादत और अवाम के साथ खड़े हैं। मुतासरा खानदानों से अफसोस का इजहार करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने पैगाम जारी किया कि हमें इस तबाही का अफसोस है और हमारी नेक तमन्नाएं तुर्क क़यादत के साथ हैं। वाज़ह रहे कि एशिया का खित्ता गुज़िश्ता कुछ अरसे से मुसलसल शदीद जल्जलों की जद में है। पाकिस्तान भी मुसलसल जल्जलों के बाइस मुतासिर हो रहा है। जी हाँ नाजरीन, तुर्की जल्जले से लर्जा उठा है, जिसके नतीजे में 25 अफराद जान बहक जबकि 900 से जायद जख्मी हो गए हैं। इस खबर को लेकर अपने कीमती राय का इजहार नीचे कमेंट्स में जरूर करिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेंगी।